हाय एवरीवन, रावा इंजीनियर में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में ये सैमसंग की वॉशिंग मशीन है टॉप लोड 14 किलो की। इसको हम रिपेयर करेंगे। इसमें प्रॉब्लम आ रही है, जब स्पिन पे मशीन चलती है तो काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करती है मशीन। तो चलिए हमने इसको स्पिन पे लगा दिया है, तो चेक करते हैं। इसमें आवाज़ आती है, जैसे घंटी बजती है, घंटी जैसी इसमें काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आती है, वो इरीटेट बहुत करती है। तो हमने इसका ये बैक कवर है वो खोल लिया, अभी चेक करवाते हैं नीचे से। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आती है, घंटी जैसी आवाज़ आती है इसमें जब ये स्पिन पे चलती है। तो यहाँ पे पहले प्लग निकाल लेंगे मशीन का। यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये लंबी पत्ती दिख रही है आपको। इस पत्ती की आज हम एडजस्टमेंट करेंगे। इसके सामने ये नट लगा हुआ है, इसको हम टाइट करेंगे। ये पत्ती ना प्रॉपर पीछे नहीं होती है, जिसकी वजह से वो गरारी आवाज़ करती है। तो इस नट को सबसे पहले हम खोल लेंगे। इसको 8 नंबर की लगती है चाबी। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें गैप है, वो सामने ये पूरा टाइट नहीं है, ये नट लूज़ हो गया है। तो इसका हम नट को टाइट करेंगे। सबसे पहले हम नट को खोल लेंगे। बाहर निकालने के बाद इस आगे जो ये राउंड नट है, इसको सबसे पहले हम पीछे कर लेंगे। पीछे करने के बाद इस नट को हम टाइट करेंगे, वो जो सामने इसके पत्ती है उसके साथ लगा देंगे। तो अभी हम नट को ये पूरा टाइट कर देंगे आगे तक, बस जो सामने पत्ती दिख रही है उसके साथ टच कर देंगे। तो हमने उसके साथ टच कर दिया। उसके बाद जो इसका ये राउंड नट है, इसको टाइट कर देंगे हम, उसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। इसको 8 नंबर की चाबी लगती है, तो हमारे पास ये छोटा सिलाई रेंच हम उससे टाइट कर देंगे। और टाइट करने के बाद अभी इसको चेक करेंगे दोबारा स्पिन पे लगा के मशीन को भी अभी आवाज़ हटी है या नहीं। तो अभी हमने इसका स्पिन का प्रोग्राम दोबारा से लगा दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका ड्रम जो है घूमना शुरू हो गया। तो अभी इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रही है, अभी ये मशीन बिल्कुल सही चल रही है। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपके काम की हो तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अभी ये अपने फुल आरपीएम पे चल रही है मशीन, और इसमें नॉइज़ बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। वो नट लूज़ हो गया था, जिसकी वजह से ये वॉशिंग मशीन में आवाज़ आ रही थी। तो इस तरह आप भी अपने घर में अगर ऐसे कोई आवाज़ आती मशीन में, इसको नट के एडजस्टमेंट करके इसको घर में ही रिपेयर कर सकते हैं।